गाइज ऑनेस्टली हम वॉशिंग मशीन को कभी भी क्लीन नहीं करते, बट टुडे आई फाउंड अ वेरी इजी सोल्यूशन। ये है क्लीनेस्ट का वॉशिंग मशीन क्लीनर एंड डी स्केलर। इसको यूज करना बहुत सिंपल है। बस एक पैकेट लो, कट करो और डायरेक्ट वॉशिंग मशीन के अंदर डाल दो। अब मशीन को एम्प्टी चला दो, बस स्टार्ट करो और काम खुद हो जाएगा। थोड़ी देर बाद आप देख सकते हो वॉशिंग मशीन अंदर से प्रॉपर क्लीन और फ्रेश हो जाती है। ये 3 मंथ्स का पैक है। इसमें नो हार्मफुल केमिकल्स हैं। ये बायोडिग्रेडेबल है और मशीन के लिए बिल्कुल सेफ। और हाँ, ये ऑल वॉशिंग मशीन ब्रांड्स के साथ कंपैटिबल है। तो अगर आप भी ऐसा बिफोर आफ्टर रिजल्ट्स चाहते हो तो लिंक के लिए फटाफट से मुझे कमेंट कर दो। और हाँ, ये डी स्केलर अमेज़न पे बेस्ट सेलर है।